रखो। उधर से आ जाओ। अरे भैया कोई चला जाओ यार, चला जाओ। पंखा इसका निकल आएगा अभी। बिल्कुल ये जोड़ नहीं पाएगा। अब उनका कहूँ पीछे पर बच्चा होना चाहिए, उनका उनके लिए कौन है वही लगाओ एक करी। तब कहीं जगह नहीं है तो कहाँ गए हैं? ये खींची तब आई। अरे उस दिन बंदर उंदर तो उधर सोहावल तरफ थे। बंदर उंदर जलो तो है ना। अच्छा। दूर हम हो जाए का फायदा। क्या नाम आपका? रमापत वर्मा। किस पोस्ट पे? वनरक्षक। आप ये मोर जो घायल हुआ है जी आप इसको लेके कहाँ जाएंगे? जाएंगे दर्शन नगर, अपने चौकी पर रखेंगे, उसकी देखभाल करेंगे, जो तो फिर डॉक्टर को दिखलाएंगे, स्वस्थ होने को से छोड़ दिया जाएगा। सर क्या नाम आपका? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार वर्मा। आज मोर घायल हुआ है जी। इसकी क्या कंडीशन, इसमें क्या इलाज हुआ इसकी? कंडीशन उसके कुत्ते या कोई बंदर वगैरह उसका बिंग नोच दिए हैं, बोन भी थोड़ा डैमेज हो गई है, ड्रेसिंग कर दिया गया है उसका और एंटीबायोटिक और एनालिसिक टेबलेट वगैरह दे दिया गया है। ड्रेसिंग होती रहेगी तो ठीक हो जाएगा। मतलब उसकी कंडीशन सही है? हाँ कंडीशन है ही है, बस बिंग ही उसके टूटे हैं। सब्सक्राइब करें इस चैनल को और इस बेल घंटे पर भी क्लिक करें ताकि रोजाना आपको ऐसी वीडियो मिलती रहे वो भी।